Hi, I'm David Singh Raut and you are watching DW All Bharat Vlog YouTube channel. गाइस आज मैं आप लोगों को विंटर में जनरली क्या होता है कि हर किसी को कफ हो जाता है और गले में खराश हो जाता है और तुरंत रिलीफ पाने के लिए आपको करना क्या है कि आज मैं आपको दिखा रहा हूँ ये ड्रॉप्स हैं, टॉफ़ियाँ जिनको हम बोलते हैं और ब्रांड है थोड़ा पास में दिखा दीजिए। ये ब्रांड डाबर है, डाबर का ये ड्रॉप्स आता है जिसको हनीटस कहते हैं। हनीटस के नाम से ये ड्रॉप है डाबर कंपनी का। इसको एक बार खाने से एक टॉफ़ी अगर खा लेंगे ना तुरंत आपको रिलीफ मिल जाएगा, चाहे खांसी हो, खराश हो रहा हो गले में। सो गाइस आज का व्लॉग में मैं आप लोग को स्पेशली ये दिखाना चाह रहा हूँ कि कभी भी आपको खराश या खांसी हो रहा होगा, तो मतलब एक होता ना कि यार बहुत ख़तरनाक खांसी हो रही है, तो आप ₹1 में सॉल्यूशन पा सकते हैं। डाबर ये कंपनी का है, हनीटस इसका नाम है और इसमें 3 से 4 फ्लेवर आते हैं। सो गाइस आज का जो व्लॉग है, आज के वीडियो में यही मैसेज था कि तुरंत अगर आपको रिलीफ पाना है, कम पैसे जेब में, ₹1 में काम बन जाएगा आपका। खराश हो, खांसी हो, सूखी खांसी हो, ₹1 लीजिए, डाबर का ये ड्रॉप आप ले सकते हैं। सो गाइस आज के वीडियो में ये मैसेज अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाकी विल मीट यू ऑन नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू सो मच।